अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये मेरे पास एक लैपटॉप आया लिनीवो, ठीक है ना। ये मुकम्मल बंद है, ऑन नहीं होता। तो अब हम इसको देखते हैं कि इसमें मसला क्या है, ठीक है ना। ये लीड लगा, ये ऑन नहीं होता, ये मुकम्मल बंद है। इसको अब देखते हैं इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। सबसे पहले हम इसे खोलेंगे कि इसे प्रॉब्लम है क्या। अब हम इसे खोल रहे हैं, ठीक है ना। देखते हैं इसमें प्रॉब्लम है क्या। सिंपल कोई मसला है या कोई बड़ा मसला है वो आप देखेंगे इसके अंदर। सारे आपने स्ट्रिप्स इसके निकाल लेनी है एहतियात से, ताकि ख़राब ना हो। पेज सारे खोल लेने हैं आपने। इसमें अब देखते हैं प्रॉब्लम किस चीज़ का ही है। यहाँ भी लगता है पेज है, यस ये पेज नहीं है। ये देख लो, इसमें मिट्टी काफ़ी पड़ी हुई है, ठीक है ना। प्रॉब्लम मिट्टी का है या इसके अंदर कोई और मसला है, देखते हैं अब क्या प्रॉब्लम हो इसमें। बिल्कुल। अब हम इसके अंदर मेन बोर्ड खोलेंगे। सारी इसकी स्ट्रिप खोल लेंगे। ये मेन बोर्ड है, ठीक है ना। इसमें देखते हैं। उफ, सबसे पहले तो हम इसको वॉश करेंगे, ठीक है ना। वॉश करेंगे, अभी मैं इसे वॉश करता हूँ, ठीक है ना। ये सैलो वॉश पेट्रोल से भी आप कर सकते हो, ठीक है ना। आप इसे पानी से भी कर सकते हो, पानी सर्फ से भी कर सकते हो, लेकिन मैं इसे सर्फ पानी से साफ़ करता हूँ। लेकिन उससे पहले आपने इसका सेल उतार देना है, जो मैंने अभी उतारा है ये वाला। उसके बाद आपने इसका फ़ैन उतार देना है, ठीक है ना। रैम उतार देनी, सब कुछ उतार देना, सिर्फ वो मेन बोर्ड रखना। अब आपने इसे ठीक है ना। अब ये हमने इसे उतार, साफ़ हो गया। अब इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं जिसको अब हम जो है ना उतारें, सब कुछ उतर गया। अब इसे हमने वाटर से,
पानी से साफ़ करना, पानी सर्फ लेके ना उससे अच्छी तरह से धो देना, फिर इसे अच्छी तरह हीट करके गर्म करके खुश्क करना। उसके बाद हम इसका आगे प्रोसेस चेक करेंगे कि इसको मसला क्या है, ठीक है ना। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि किसी लैपटॉप के अंदर जो है ना ये मेन चिप लगी हुई है, ये चिप इसके अंदर नमी आ जाए, ड्यू फैक्टर हो जाए तो ये बंद हो जाती है मुकम्मल, ठीक है ना। और हम इसी को देखेंगे कि लेकिन इससे पहले हम इसे अच्छी तरह पानी से साफ़ करेंगे, पानी से वॉश करेंगे, धो के। मैं अभी धो के लेके आता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ, ठीक है ना, ये भी कैसा है। अच्छा, ये अब मैं ना इसको ले आया हूँ वॉश बेसन पर, ठीक है ना। अब ये देखिए मैं इसके अंदर पानी डालता हूँ, ये पानी, ठीक है ना। पहले पानी से इसे अच्छी तरह आप जो है ना ये पानी से ये धो लिया। अब हम इसके ऊपर सर्फ लगाएंगे, सर्फ विम कुछ भी आपको मिले कपड़े वो आप उससे इसे साफ़ कर सकते हैं। अच्छी तरह इसे धोएं, इसमें से मिट्टी निकले ताकि ये ना साफ़ निकले। ये देखें, ठीक है ना। इसे अच्छी तरह आप इससे धोने से इतना मसला कोई नहीं होता। हाँ, ये आप ये ना समझे कि बोर्ड को कोई प्रॉब्लम हो जाए, बोर्ड को कुछ नहीं होता। हाँ, प्रॉब्लम तब होगी जब अगर आप इसे खुश्क ना करें अच्छी तरीके से, और आप इसे जाके ही इसे को फ़ौरन आप इसको करंट दे दें या इसको चार्जर लगा दें, तो ये फिर बोर्ड वाकई ही ज़ाया हो जाएगा। इस चीज़ का एहतियात करना है आपने। लेकिन पहले सबसे पहले आप इसे वॉश करें। देखिए अब ये कितना, ये देखिए, ये देखें साफ़ हो गया, बहुत अच्छे तरीके से साफ़ हो गया। ये देखें, अब हम इसे जो है ना इसको धूप में रख दें। बेहतर तरीका तो ये है कि अगर धूप है इसे घंटा डेढ़ के लिए धूप में रख दें, पहले से अच्छी तरह साफ़ कर लें। ये इसको धूप में रख दें। अब हम इसे धूप में रखेंगे, फिर इसके बाद आपको बताते हैं कि इसको क्या करना है। इसे अच्छी तरह खुश्क करना है, पहले धूप में रखेंगे, धूप में रखने के बाद थोड़ा सा फिर इसे हॉट गन से अच्छी तरीके से साफ़ करेंगे, फिर आपको बताएंगे कि फ़ॉल्ट क्या है। अच्छा, ये आप बोर्ड में खुश करके ले आएँ, लेकिन मैं फिर भी इसको जो है ना अच्छी तरह हार्ड गन से इसे खुश करूँगा। अभी मैं इसे हार्ड गन से खुश करूँगा ताकि ये अच्छी तरह खुश्क हो जाए। इसमें आपने ज़रा भी कोताही नहीं करनी कि बोर्ड गीला हो और आप ये आके चला दें। अब मैं इसे अच्छी तरह खुश करूँगा। मैं खासकर ये मेन चिप जो है ये वाली, ये अच्छी तरह आपने खुश कर लेनी। मैं खुश कर लेता हूँ, मैंने आपको दिखाना था कि हार्ड इस तरह होता है। अब मैं इसे खुश कर लेता हूँ। इसके बाद यह अब मैंने इसे अच्छी तरह खुश कर लिया, ठीक है ना। अब हम इसके ऊपर देखते हैं, करंट लगा के देखते हैं कि ये क्या करता है, ठीक है ना। रैम को भी, रैम में देखें छोटे छोटे पॉइंट होते हैं, इनको अच्छी तरह साफ़ कर लें। ये अब हम इसे बंद करते हैं, देखते हैं, करंट लगा के देखते हैं फॉल्ट।
एक दफ़ा ये आर्जी तौर पे चेक किया। अब देखते हैं ये क्या करता है। ये इसका अडाप्टर, ये अडाप्टर पिन, देखते हैं क्या मसला है इसको। ऑन हुआ तो है, ओह ये ऑन हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि ये चलने से ही इसका ऑन हो गया। ये आप सिस्टम देखें, देख रहे हैं, ये ऑन हो गया। इस बोर्ड में जो मसला था ना, वो मसला सिर्फ यही था कि इसके अंदर कचरा, मिट्टी बहुत थी। मिट्टी होने से जब हमने इसे पानी से वॉश किया, वॉश करने के बाद जब इसे अच्छी तरह हमने हीट किया, हीट करके खुश करके ऑन किया, तो ये अब ऑन हो गया। इसका मतलब है कि इसमें कोई मेजर फॉल्ट नहीं था, सिर्फ वही ड्यू फैक्टर था। मैंने आपको बताया है तो तकरीबन मैक्सिमम लैपटॉप जो इस तरह बंद हुए होते हैं ना, वो ड्यू फैक्टर की वजह से बंद होते हैं। जब हम चिप को अच्छी तरह हीट करते हैं, साफ़ करते हैं, तो वो उसके अंदर से नमी निकल जाती है। नमी निकलने की वजह से सिस्टम ऑन भी हो जाता है। या ज़्यादातर मिट्टी होती है, कोई कचरा, कोई जंग चीज़ लगी हुई हो, तो वो तब प्रॉब्लम ये करता है। तो अब ये देखिए ऑन हो गया। अगर ये ऑन ना हो तो फिर हमने इसके मेन करंट चेक करना था, ये ट्रांजिस्टर वगैरह चेक करते या फ्यूज़ को चेक करते, फिर देखते कि क्या प्रॉब्लम है। लेकिन चूँकि अब ये ऑन हो गया है, इसलिए अब हमें इससे ज़्यादा मज़ीद छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसे बंद करेंगे, बंद करके आपको फिर इसे चला के दिखाएंगे। कंप्लीट इसको यानी बंद कर दिया है, पेच वगैरह लगा दिए हैं। अब ये देखें, इसको सिर्फ इस बोर्ड को मसला क्या था, सिर्फ और सिर्फ इस बोर्ड को मसला था कि इसके अंदर जो है ना वो प्रॉब्लम थी। अल्लाह भला करे, इसके सिर्फ सर्विस होने वाली थी और कोई मसला नहीं था। इसको सिर्फ सर्विस का मसला था। ये देखिए, ये ऑन हो गया, ठीक है ना, ये चल पड़ा। इसको सिर्फ सर्विस का मसला था, बाकी लैपटॉप ओके था। मैंने इसे वॉश किया, वॉश करके इसको गर्म किया, गर्म करके चलाया और ये बिल्कुल ओके हो गया।